بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان الحقنا بهم ذريتهم وما أنتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين صدق الله العظيم والذين آمنوا اور جو لوگ ایمان والے ہیں واتبعتهم ذريتهم بإيمان اور جو ایمان میں ان کی اتباع کریں گے ان کی اولاد میں سے الحقنا بهم اللہ کریم فرماتے ہیں ہم ان کو ان کے ساتھ ملا دیں گے ذريتهم ان کی اولادوں کو وما ألتناهم من عملهم من شيء اور ان کے اعمال میں ان کی اولاد کی وجہ سے کچھ کمی نہیں کی جائے گی کل امرئ بما کسب رہین ہر ایک کو جو کچھ اس نے کمایا اسی کا رہن مرہون منت رہنا ہے اس سے قبل کی آیات مبارکہ میں اللہ کریم نے متقین کے ساتھ قیامت کے دن ہونے والے سلوک کا تذکرہ فرمایا کیونکہ اس سے پہلے نافرمانوں کا اور منکرین کا تذکرہ تھا کہ منکرین ابدی طور پر جہنم میں داخل ہوں گے ان کے مقابلے میں متقین یعنی اہل ایمان جنت کی نعمتوں کی بہتات میں داخل ہوں گے اور وہ وہاں عیش و عشرت اور چین و سکون کی زندگی گزاریں گے اور اللہ کریم ان پر کوئی احسان نہیں جتلائیں گے بلکہ ان سے یوں کہا جائے گا کہ یہ تمہارے اپنے اعمال کا صلہ ہے اور ایسے ہی کفار سے بھی یوں کہا جائے گا کہ تمہارے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی گئی ہے جو کچھ مل رہا ہے وہ تمہارے اپنے اعمال کا صلہ ہے یہ گفتگو گزشتہ آیات مقدسات میں گزر چکی ہے تلاوت کردہ آیت مبارکہ میں اللہ کریم نے فرمایا جن متقین اور اہل ایمان کا ان آیات میں تذکرہ گزرا ہے کہ وہ جنت کی اعلیٰ اور بے پایا نعمتوں میں چین و عشرت کی زندگی گزار رہے ہوں گے اب لازمی بات ہے دنیا میں جس کو جس کے ساتھ محبت ہے وہاں پہ بھی اس کو اس کے ساتھ محبت ہوگی جب وہ اپنی اولادوں کو اپنے پاس نہیں پائیں گے تو انہیں پریشانی ہوں گی وہ پھر اس فکر میں مبتلا ہوں گے تو اللہ نے دنیا میں ایڈوانس ہی پہلے ہی بتا دیا کہ جو اہل ایمان اور متقین جنت کے چین و عشرت اور آرام میں ہوں گے ان کی اولاد جو ایمان میں ان کی متبع ہوں گی جو ایمان والے ہوں گے ان کو بھی ہم ان کے پاس ان کے ہم مرتبہ بنا دیں گے تاکہ وہ ان کو دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر سکیں ان کو کسی قسم کی پریشانی ٹینشن اور اولاد کی فکر نہ ہو ان کو ان کے پاس پہنچائیں گے اور وہ باہم ایک دوسرے کو دیکھ کر چھوٹے اپنے بڑوں کو دیکھ کر خوش ہوں گے بڑے اپنے چھوٹوں کو دیکھ کر خوش ہوں گے اللہ کریم نے مزید ارشاد فرمایا کہ اس ان کم درجے والے چھوٹوں کو بڑے درجے والے بڑوں کے پاس پہنچانے کی وجہ سے ایسا نہیں کہ ان کے اعمال میں کچھ تخفیف کی جائے کمی ہو جائے ایسا نہیں ہوگا یا یوں سمجھا جائے کہ پہلے جو آبا و اجداد گزرے وہ تو بہت اونچے مقام اور مرتبے والے تھے بعد والے اہل ایمان تو تھے مگر انہوں نے اتنی محنت نہیں کی ایمان اور اعمال صالحہ میں اس وجہ سے ان کا درجہ کم تھا تو اوپر والوں کو نیچے والوں کے پاس لایا جائے ایسا نہیں ہوگا اور نہ ہی برابر سرابر کرنے کے لیے اوپر والوں کا ایک مرتبہ نیچا کر دیا جائے نیچے والوں کا ایک مرتبہ اوپر کر کے برابر کر دیا جائے ایسا بھی نہیں ہوگا بلکہ ان کم مرتبہ چھوٹوں کو اونچے مرتبے بڑے والوں کے ہم مرتب کر دیا جائے گا ان کو اوپر لے کے جایا جائے گا
अल्लाह की तरफ से ये एहसान और इनाम खुसूसी होगा कि उन तकीन की उनके ईमान और आमाल सालिह और तकवा की वजह से उससे उनकी औलाद को भी नफ़ा पहुँचेगा। जैसे आप देखते हैं दुनिया के बारे में, दुनिया में कोई वज़ीर होता है, कोई बड़े ओहदे वाला होता है, तो उनकी औलादें और उनके मातहत जितने भी होते हैं वो उनके दफातर और उनकी सीटों तक पहुंच जाते हैं, वो आ जाते हैं। वो इसलिए नहीं कि वो सारे के सारे उसके घर वाले उसके अहल हो, अहल तो ये एक आदमी था, अब चूँकि इसका मकाम और मर्तबा ऊँचा था इसकी वजह से वो बेतकल्लफ इसके मकाम और मर्तबे पे आते जाते रहते हैं। तो यूँ ही ये एक मिसाल है अदना सी। तो अल्लाह करीम यूँ ही आखिरत में भी उनके मकाम और मर्तबे की वजह से उनके छोटों को उनके मकाम और मर्तबे के मुताबिक उनका हम पल्ला बना देंगे। ये अल्लाह का खुसूसी फजल करम होगा। अब इसकी वजह से उनके आमाल में कोई कमी नहीं होगी। अब मुत्तबईन के आमाल के बारे में, चूँकि सहाबा कराम और उम्महातुल मोमिनीन सवालात करते थे, रिवायत में आता है अम्मा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी वो औलादें जो आपसे पहले दीगर खावंदों के साथ थी, चूँकि अम्मा खदीजतुल कुबरा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले दो शादियाँ की थी और दोनों खावंद फोत हो चुके थे, दोनों से औलादें थी, तो आपने फरमाया वो जहन्नम में है। इस पर हज़रत अम्मा खदीजा को बहुत तकलीफ़ पहुँची, तो आपने फरमाया कि अगर तुम भी उनको देख लो तो उनसे नफ़रत करने लगो। इस हदीस में कलाम है, यानी ये हदीस ज़ईफ़ है। दीगर रिवायत में आता है और क़ुरान करीम में जैसे है कि वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़रा, किसी का बोझ किसी दूसरे को ऊपर नहीं डाला जाएगा, हर एक को अपने की और अपने आमाल का सिला मिलेगा। इसमें बहुत सारी रिवायत आती है कि काफरों और मुशरिकों के वो बच्चे जो मुकल्लफ होने से पहले बेगुनाह होने की हैसियत में दुनिया से जा चुके हैं, उनके बारे में क्या मामला होगा। तो इस बारे में बहुत सारी अहादीस इस तरह की भी मिलती हैं कि वो चूँकि अपने वालिदैन के ताबे हैं इसलिए वो उनके साथ जहन्नम में जाएगी। मगर अक्सरियत का अकीदा और बहुत सारी अहादीस इस बात की तायद भी करती हैं, और इस हदीस इस आयत से भी पता चलता है कि उनके वालिदैन का कुफर और शिर्क, चूँकि इन बच्चों ने ये अभी तकल्लुफ़ में नहीं थे, ये अभी मुकल्लफ़ नहीं थे आमाल करने के, तो बचपन के नासमझी के उम्र के आमाल का कोई हिसाब नहीं होता, तो इसलिए इनको काफरों के साथ जहन्नम में नहीं भेजा जाएगा बल्कि इनको जन्नत में भेजा जाएगा। और एक रिवायत में आता है कि गैर मुस्लिमों के बच्चों के बारे में आपसे पूछा गया तो आपने फरमाया वो अहले जन्नत ईमान वालों के खादिम होंगे विलदान के साथ। जन्नत में हर जन्नती की जन्नत में दो किस्म के अफराद होंगे जो दुनिया वाले नहीं होंगे, एक हूर और दूसरे गिलमान। गिलमान को विलदान भी कहा जाता है, तो वो गिलमान में शामिल हो जाएंगे गैर मुस्लिमों की वो औलाद जो बलोगत से पहले मासूमियत की हालत में दुनिया से गई है, तो वो गिलमान और विलदान में शामिल होकर जन्नत वालों के खुदमा में शामिल वो होंगे। बहरहाल उनका जो भी मामला होगा अल्लाह बेहतर जानता है। एक हदीस यूँ भी आती है, आपसे पूछा गया तो आपने फरमाया उनके बारे में अल्लाह बेहतर जानता है। तो तीनों तरह की अहादीस मिलती है। तो यहाँ तज़किरा जो है वो अहले ईमान की औलादों का है। तो फिर अम्मा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आपसे पूछा तो या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे वो बच्चे जो आपसे हैं, क्योंकि दो साहिबजादे बलोगत से पहले बचपन में ही फोत हो गए हैं जो अम्मा खदीजा के बतन से थे, तीसरे साहिबजादे जो फोत हुए अम्मा मारिया क़िब्तिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बतन मुबारक से था हज़रत इब्राहिम, तो उन्होंने जब पूछा कि मेरे उन बच्चों के बारे में जो आपसे हैं वो कहाँ होंगे, तो आपने फरमाया वो जन्नत में है। तो अहले ईमान के वो तमाम बच्चे जो बलोगत से पहले दुनिया से चले गए हैं
वो तो बग़ैर किसी तकल्लुफ़ के, बग़ैर किसी हिसाब किताब के सीधे जन्नत में है। और दीगर बहुत सारी रिवायत के मुताबिक वो न सिर्फ ये कि वो ख़ुद जन्नत में होंगे बल्कि वालिदैन को जन्नत में ले जाने का वो बाइस और ज़रिए भी बनेंगे। वो अपने वालिदैन के सिफारिशी और शिफाती होंगे, उनकी शिफात से उनके वालिदैन अगर खुदा न खास्ता गुनाहों की बदौलत जहन्नम उन पर वाजिब हो चुकी होगी तो उन बच्चों की शिफात और सिफारिश से ये वालिदैन जन्नत में चले जाएंगे। तो ये मकाम और मर्तबा है। तो अल्लाह करीम ने फरमाया वल्लज़ीना आमनू, ईमान वाले खुद भी जन्नत की अय्याशियों में होंगे। वल्लज़ीना आमनू वत्तबअतुहुम बीईमानिन, वल्लज़ीना आमनू वत्तबअतुहुम ज़ुर्रियतुहुम बीईमानिन। तो अहले ईमान के वो बच्चे जो ईमान के उनके मुत्तबे होंगे ईमान में, वो जन्नत में उनके साथ होंगे। अल्हक़ना बिहिम ज़ुर्रियतहुम, उनको उनका हम मर्तबा बना दिया जाएगा। वमा अलतनाहुम मिन अमलिहिम मिन शाई, और इस हम मर्तबगी की वजह से उन अहले जन्नत बड़े मर्तबे वालों के दर्जे और मर्तबे में कोई तख़फ़ीफ़ और कमी नहीं की जाएगी। कुल्लु इम बिमा कसबा रहीन, हर एक अपने आमाल का कैदी है, हर एक अपने आमाल के मरदून मिन्नत है। तो जो कुफर करेगा उसको कुफर का सिला मिलेगा, जो ईमान वाला होगा उसको ईमान का सिला मिलेगा, जिसके आमाल हसना होंगे उनको अपने अच्छे आमाल का अच्छा सिला और अच्छी जज़ा मिलेगी, जो आमाल सही हवाले होंगे बुरे आमाल वाले होंगे उनको अपने बुरे आमाल की बुरी जज़ा मिलेगी। तो इसलिए भाइयों दोस्तों, दुनिया की जो ज़िंदगी अल्लाह ने दी है इन बातों को मद्देनज़र रखते हुए समझदारी से गुजारनी चाहिए, हमें ख़ुद भी और अपनी औलाद को, आने वाली नस्लों को और तमाम इंसानियत को इस बात की तालीम देने की कोशिश करनी चाहिए कि हम अल्लाह की रसूल की नाफरमानी ना करें, अच्छे आमाल को इख्तियार करें, बुरे आमाल से गुरेज करें। अल्लाह के समझने अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।